आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल में कार जोन में। आज हम रिव्यू करेंगे डिजायर 2018 का। ये डिजायर 2018 का शेयर वुड ब्राउन कलर है, जिसके बारे में आज मैं बताऊंगा। एक वॉक अराउंड कर लेते हैं इसके चारों तरफ, जिससे आपको पता लग सके कि गाड़ी का क्या कंडीशन है। देख सकते हैं आप, VXI मॉडल है, डिजायर का डेली रजिस्टर्ड नंबर है। आइए चलो चलते हैं, इंटीरियर के बारे में कुछ बता देता हूँ। ये इसके सेंटर लॉकिंग कंट्रोल के बटन्स हैं। गाड़ी में बैठ जाते हैं फिर अच्छे से समझ पाएंगे। सबसे पहले स्टीयरिंग आता है हमारा, पहले इसको चाबी से हम ऑन कर लेते हैं, फिर अच्छे से समझ पाएंगे आप। ये ऑन कर लिया हमने। मोटा मोटा बता देते हैं। ये स्टीयरिंग है, इसमें जो कंट्रोल दिए हुए हैं ये स्टीरियो कंट्रोल है। इससे हम गाने को बैकवर्ड या फॉरवर्ड कर सकते हैं दोनों स्विच से। इससे हम वॉल्यूम अप कर सकते हैं, डाउन कर सकते हैं, साउंड म्यूट कर सकते हैं, कॉल पिक कर सकते हैं, कॉल डिस्कनेक्ट कर सकते हैं और ब्लूटूथ का से कनेक्ट भी कर सकते हैं। ये इसका सेंट्रल कंसोल है, जो हमारा ये RPM मीटर है, ये स्पीड मीटर है, ये मिड डिस्प्ले है, जिसमें हमें एवरेज और टाइम और कितनी चली है, ये ट्रिप्स वगैरह के बारे में बताता है। ये इसके AC वेंट है, देख सकते हैं, सेंटर में भी है और एक साइड में भी है। ये इसका सेंटर लॉकिंग सिस्टम है, जो उसके कंट्रोल है। ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोल से हम जो बाहर के रियर व्यू मिरर हैं उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं। बस लेफ्ट राइट अंदर से एडजस्ट कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा एडजस्ट करके दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे कि हमने राइट साइड का किया हुआ है, देखिए आप मूवमेंट पता चलेगा आपको। ये देखो, ये राइट का है, ये हम एडजस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस बटन से हम सिर्फ एडजस्ट कर सकते हैं, इनको फोल्ड नहीं कर सकते, यानी ओपन और क्लोज नहीं कर सकते। अब जो इसके सेंटर लॉकिंग के और जो सिस्टम के जो बटन है, ये हमारा क्या है, ये चारों विंडो को लॉक कर देगा। ये सिर्फ ड्राइवर साइड को छोड़ के ये कोई भी विंडो इससे खुलती नहीं है। तो इसके अलावा ये लॉक अनलॉक का है, ठीक है। ये ऑटो लॉक का है, जैसे ही हम करेंगे तो शीशा एकदम नीचे हो जाएगा। अब इसको हम जैसे ही ऊपर प्रेस करेंगे तो ये हमारा ऊपर हो जाएगा। इसके अलावा ये हमारे पीछे वाले विंडो के हैं, लॉक अनलॉक के, कुछ इस तरीके से है। वुडन फिनिश दी हुई है इसमें, जो बस सिर्फ सेंटर में है। एक ग्लव बॉक्स दिया हुआ है, ये इस तरीके का ग्लव बॉक्स है। और ये ऑक्स केबल के लिए है, कनेक्टर दिया हुआ है। ये चार्जिंग कनेक्टर है। ये इसमें मैनुअल AC है, इससे हम सिर्फ AC की है ना पोजीशन चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये वो स्विच है। ये हमारा फैन का स्विच है, इससे हम फैन की स्पीड बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, ये होता है इसके। और ये AC का स्विच है, इससे ऑन ऑफ ये AC होता है, ठीक है। इसके अलावा ये ब्लोअर का स्विच है। ये हमारा इसमें म्यूजिक सिस्टम है। ये सनवाइजर दिए हुए हैं, ये दोनों साइड का है, ये ड्राइवर साइड का है। ये सनवाइजर है विद वैनिटी मिरर के साथ, ठीक है। इसके अलावा बहुत अच्छा इसका है ना इंटीरियर दिया हुआ है, जो कि ब्लैक और बीच कलर में है। ये इसके रीडिंग लैंप्स हैं, एक बीच में दिया हुआ है और एक ये है। अब चलते हैं हम पीछे की तरफ, थोड़ा पीछे से भी मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखो, बहुत अच्छा स्पेस है, लेग स्पेस अच्छा है। मैंने अपने ना हाइट के अकॉर्डिंग ये एडजस्ट किया हुआ है। मेरी 5.9 इंच हाइट है। इसके अलावा ये एक AC वेंट दिया हुआ है,
ये इसका स्टीरियो का रिमोट है जिससे हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा एक चार्जिंग पॉइंट इन्होंने यहाँ भी दिया हुआ है। ये हैंड ब्रेक है और ये इस तरीके से इन्होंने दिया हुआ है। ये सीटों में हैंडरेस्ट दिए हुए हैं। ये हैंडरेस्ट दो तरीके से काम आते हैं दोस्तों। एक तो होता है कि आपका है ना ये हेड को रेस्ट देते हैं, हेड रेस्ट बोलते हैं इसको। इसके अलावा कोई इमरजेंसी कंडीशन होती है तो उसमें भी हम इसका यूज कर सकते हैं। जैसे मान लो आप कहीं इमरजेंसी में सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम खराब हो गया है तो उस कंडीशन में हमें अगर विंडो का जो मिरर है ये तोड़ना पड़े तो ये निकल जाते हैं, तो हम इससे इमरजेंसी में इसको तोड़ सकते हैं। ये इसका हम पीछे से मैं आपको है ना आगे का व्यू दिखा रहा हूँ, ठीक है, किस तरीके का लगता है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मुझे अगर कोई स्पेसिफिक स्टीरियो के बारे में जानना चाहते हैं या पावर विंडो के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करें, तो मैं आपका लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय, टेक केयर।